अस्सलाम वालेकुम। अच्छा तो नन दुआ टॉयज़ रागली दी, ये मेरा नया टॉय आया हुआ है बिल्कुल ब्रांड न्यू। तो अच्छा ये बना हुआ है, आप लोग समझो कि ये जो गन है ना, ये AR15 है। ये 100% AR15, इसका सब कुछ बना हुआ है, लेकिन ये AR15 नहीं है, ये AK47 है। ये AK47 से ज़्यादा पसंद है AR15 से। तो ये अभी आज ही आया है ब्रांड न्यू, ये बिल्कुल नया डिज़ाइन अभी वो है, अभी मार्केट है भी नहीं। तो ये मैंने आज ही ऑर्डर कर दिया था, मुझे ऑर्डर की 2 वीक पहले, अभी आज ही पहुंचा है। इसका मैगज़ीन है, आज इसको यूज़ करेंगे। अच्छा ये हो गया, और ये मेरा नया माशाल्लाह नया ग्लॉक जो अभी Gen5, इट्स मेड फॉर द US आर्मी। X19 ऑस्ट्रिया मेड है, 9x19, और इसमें 19+1 20 बुलेट्स इसमें आते हैं। 3 मैगज़ीन के साथ आता है। लेकिन हमने सुना है जी कि ये वाला जिसके पास हो वो भाग आते हैं। हाँ। वो भी भाग जाएंगे। इसको मैं पाकिस्तान लेके जाऊंगा मैं। ये जो है ना, इसको मैं पाकिस्तान लेके जाऊंगा। देखो ये बिल्कुल नया है, अभी स्टोर में भी नहीं आया, स्टोर में है ही नहीं अभी। ये मैंने स्पेशल ऑर्डर किया था, तो ये भी आज पहुंचा है। ये देखो X19 Gen5, 3 मैगज़ीन के साथ, 19 इसमें मैगज़ीन में आते हैं और एक चैम्बर में, तो 20 बुलेट्स इसमें एक टाइम पे आते हैं। तो इंशाल्लाह पाकिस्तान में लेके आऊँगा और पाकिस्तान में भी मुकाबला करेंगे फिर। तो आज इसको यूज़ करते हैं। ये हो गया, ये इसके साथ छोटा भी है, ये 17 का भी है, ये छोटा हो जाता है 17 का ना। ये 2 जो है ना, ये 19 वाले थोड़ा बाया होता है। ओके अच्छा, तो अभी पहली बार उसको बिस्मिल्लाह ट्राई कर रहे कि इसका मैगज़ीन थोड़ा सा मुख्तलिफ है। तो ये मैगज़ीन AK47 के ऊपर नहीं आएगा, क्योंकि बनाया जिस तरह के जैसे AR15 का हो, ये बनाया AR15 वाले ने, अमेरिकन मेड। ट्राई करते हैं। WINDHAM लोडेड है अभी। तो जब हम मुकाबला करते हैं तो ऐसा होता है कि स्कोप उसके ऊपर ना हो, और दूसरी बात ये कि स्टैंडिंग पोजीशन में नेचुरल, कोई बैठना नहीं, कोई लेटना नहीं, जैसे आर्मी वाले लेट जाते हैं, बैठ जाते हैं, हमारा यहाँ बिल्कुल नेचुरल। तो अभी पहली बार इसको यूज़ कर रहा हूँ।
ये खुद ब खुद रुक जाता है, एम्प्टी हो गए। तो अभी लग रहा है, लेकिन ये कि इसका नया है तो प्रैक्टिस करना पड़ेगा ताकि 99% लगे। 100% ना हो तो 99%। अभी जो है ना ऑलमोस्ट 67% छोटा, मतलब कि इतना राउंड स्टील का उस पर लगा रहे थे तो लगा कुछ थोड़ा सा ऊपर जा रहा है, तो इसको बिल्कुल पॉइंट लगाना पड़ेगा, मामूली पॉइंट से और कोटी पॉइंट से। आज जो आप ट्राई करें।